भैया डोर क्लोजर है, जो ज़्यादा स्पीड से चल रहा था तो बच्चों की उंगली हाथ दब जा रहे थे। तो अब जो है ये मिस्त्री हैं, क्या नाम है इनका, देखो मनोज और कैलाश, अब इसकी थोड़ा स्पीड कम करें। इसका स्पीड कम करने का क्या प्रोसीजर बोलो? टाइट कर दो पेंच। टाइट करने की शुरुआत कैसे करें, इंड कैसे करें, ये तो बताओ। मैं कौन का पैसा जा रहा है बताओ। लो काट दिया वीडियो, बस क्या बताओ। इसके पीछे 2 नट है, बस ये टाइट करेगा, बस टाइट कर दिया फिर बस टाइट करे हुए हिसाब से नहीं पल्ला चली। अच्छा अच्छा। तो भैया अगर ज़्यादा परेशान ना हो कोई तो सबसे बढ़िया इन दोनों नटों को टाइट करें, फिर अपने हिसाब से उसको धीमा तेज कर लें। ठीक है। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो भाई ये हमारे मिस्त्री कैलाश हैं, इनको लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अरे अपने